प्यास मना चेत मनाए सुप्रभु तिसकै पाए लगा।
ਇਹ ਬਾਰਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਹੈ ਸਾਧਨ ਇੱਕ ਸਲੋਕ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਾਰਨ ਕੀਤਾ ਤੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਬਾਰਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਮੁੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਕਰ ਚੌਥਾ ਇਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਰਾਗੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ ਕੀਪਣੀਆਂ ਨੂੰ ਚੌਥੇ ਸੁਲਤਾਨ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਇੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੋ ਸਭਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਪੂਰਨ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਦੁਆਰਾ ਹਿਰਦੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਮਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿਰਤ ਕਰਮ ਦੇ ਵਿਛੜੇ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਹਰੇਕ ਜੀਵ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੁਭਾਅ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਆਪਣੇ ਸੰਸਕਾਰ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੱਡਦਾ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਕਿਰਤ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿਰਤ ਹੀ ਸੁਭਾਅ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੋ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸੁਭਾਅ ਕਰਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨੇੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਆਦਤਾਂ ਬਣਦੀਆਂ ਇਹ ਆਦਤਾਂ ਫਿਰ ਸੁਭਾਅ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਦੂਰ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੀ ਨੇੜੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਸੋ ਇਕਾਈ ਪਹਿਲੀ ਇਕਾਈ ਹੈ ਕਰਮ ਕਰਮ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਸਾੜ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਅਤੇ ਕਰਮ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਬਣਾ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਕਰਮ ਸੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਚੱਲੀਏ ਕਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਕਰਕੇ ਸੁਭਾਅ ਕਰਕੇ ਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵਿਛੜ ਗਏ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਮਿਲ ਹੋ ਰਹਾ ਹੁਣ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਰਾਮ ਨਾਲ ਜੋ ਰਵਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜੋ ਸੱਚ ਦਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਜੋ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਜਾਵੇ ਸਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਜਾਵੇ ਭਾਵ ਕੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਗੁਰੂ ਚਾਨਣ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਦਾਨ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਮਨ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮਿਲਾਪ ਸਦਾ ਬਣਿਆ ਚਾਰ ਪੁੰਕ ਦਾ ਇਸ ਭਰਮੇ ਹੱਕ ਆਏ ਬ੍ਰਹਮ ਕੀ ਸਾਮ ਚਾਰਾਂ ਪੁੰਕਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਹੰਭ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦਸਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰਮ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਭਰਮਿਆ ਹੋਇਆ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਕੋਈ ਰਾਹ ਟਿਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਜਾਂਦਾ ਥੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੰਭਿਆ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਲੈ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆਸਰਾ ਬਖਸ਼ ਧੇਨ ਤੋਂ ਦਹਿ ਤੇ ਬਾਬਰੀ ਆਵੇ ਕਾਮ ਧੇਨ ਕਹਿੰਦੇ ਗਊ ਜਿਹੜੀ ਗਊ ਕੋਲ ਦੁੱਧ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਛੰਡੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਘੱਟ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਲ ਦੇ ਸਾਫ ਮਿਲਾਵਟੀ ਜਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬਨਸਪਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮਿਲਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਬੂਟੇ ਸਭ ਮਿਲਾ ਜਾਂਦੇ ਉਪਜਾ ਨਾਹੀ ਨਾ ਧਨ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਆਵੇਗਾ ਜਾਂ ਫਸਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਹਰ ਰਾਹ ਨਾ ਪਾਈ ਹੈ ਹਰ ਰਾਹ ਨਾ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸਾਜਨਾ ਕੱਟ ਪਾਈ ਹੈ ਵਿਸਰਾਮ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਜਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਗਟ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਿਲੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਵਿਸਰਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨੂੰ ਟਿਕਾਣਾ ਕਿਵੇਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਉਸ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਟਿਕਾਣਾ ਕਿਵੇਂ ਲੱਭ ਸਕਦਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਹਰ ਨਾਹ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਰੂਪੀ ਮਾਲਕ ਨਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਜਿਹਦੇ ਹਿਰਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਰੂਪੀ ਬਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਟਿਕਾ ਮਨ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨੂੰ ਵਿਸਰਾਮ ਕਿਵੇਂ ਆਵੇ ਟਿਕਾਣਾ ਕਿਵੇਂ ਆਵੇ ਜਿੱਤ ਹਰ ਕੰਤ ਨਾ ਪ੍ਰਗਟਈ ਪੱਟ ਨਾ ਦਰਸੇ ਜਾ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਦਾ ਚਾਨਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਦੇ ਅੱਖ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸੋਝੀ ਨਾ ਆਈ ਪੱਟ ਨਾ ਦਰਸੇ ਜਾ ਜਿਵੇਂ ਪੱਠੇ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਨਾ ਤਪਦੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਨਗਰ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤਪਦੇ ਹਨ ਉਹ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਹਿਰਦੇ ਘਰ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਸਰੀਰ ਹੈ ਮਨ ਹੈ ਉਹ ਦੁਖੀ ਹੋਵੇਗਾ ਸਰਬ ਸਿਗਾਲ ਸਿਗਾਲ ਪ੍ਰਮੋਦ ਰਸ ਸਣ ਦੇ ਹੀ ਸਭ ਖਾਣ ਜਿੰਨੇ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਜੀਵ ਦੇ ਰਸ ਨੂੰ ਭੋਗਦਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਣ ਦੇ ਹੀ ਸਭ ਇਹ ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਹਿਰਦੇ ਨੂੰ ਮਨ ਨੂੰ ਟਿਕਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਨਾ ਹੋਇਆ ਪਸ਼ੂ ਵੀ ਢਿੱਡ ਭਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਪਸ਼ੂ ਵੀ ਬੱਚੇ ਜਨਮ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਭ ਸਵਾਮੀ ਕਲਪ ਕੀ ਹੋਣੀ ਆ ਪ੍ਰਭੂ ਜੋ ਸਵਾਮੀ ਹੈ ਜੋ ਮਾਲਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਵਿਹੋਣਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜੀਵ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨੀ ਸੱਜਣ ਸਭ ਜਾਣ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹ ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇੱਕ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸਦਾ ਫਿਰ ਨਾਰਾਇਣ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਫਿਰ ਸਾਚਾ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕੀ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਦੀਜੇ ਨਾ ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਇਆ ਕਰਦੇ ਹਨ ਦਾਸ ਨਾਨਕ ਦੀ ਆਪਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਸੱਚ ਦਾ ਆਸਰਾ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦਾ ਓਟ ਆਸਰਾ ਬਖਸ਼ਣਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਵਾਮੀ ਸੰਗ ਪ੍ਰਭ ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਚਲ ਪਾ ਇਹ ਸਵਾਮੀ ਇਹ ਦਇਆ ਮਾਇਆ ਕਰੋ
सतगुरु का संग बख्शो, साध संगत का संग बख्शो, जिसका धाम जिसका टिकाणा जिसका कर्म नेचर है पडोल है त्रैकाली परलो आया वे गुरु ने इहो जिहा नेचर धाम बख्शिश किया इहो जिही आसरा बख्शे इहो जिहा घर सिख दे लई बनाया है कि वह कदे डोल नहीं सकता कि त्रैकाली पालो परलो भी नाश नहीं कर सकती है। हुण जे धर्म इन्ना है महीने गोविंद की आराधना करिए, गोविंद वाहिगुरु अपने हिरदे ध्याईए वक्त है। तो जपना जिहड़ा है जपना रोटी खाण मंगना है, अपन जो रोटी खाने रोटी खाधी हजम होंगी है, हजम हो के फिर खुराक खाने के ताकत बनती है, रोम रोम के शरीर के जाती है। इस तरह सतसंग जी बाणी जपते हैं असं जे जपी जाइए शौक के नाल लगे रहिए तो यह जपी हुई बाणी रोम रोम के बस जाती है तो फिर यही आराधना बनती है यही ध्यान बनती है। यह कोई एक दिन का कम नहीं है, जोड़ा लग्या हुआ वो लगे हुए की आराधना पकेगी उसका ध्यान पकेगा। ध्यान कहदे ते आवेगा? ध्यान आवेगा सतगुरु के चरणों पर, ध्यान आवेगा सतगुरु के गुणों के उत्ते, उन्हां दी करनी के उत्ते, उन्हां दे ब्रह्म ज्ञान के उत्ते। जिसका ध्यान उस तरीके नाल चलेगा सतगुरु की करनी के उत्ते आ गया, सतगुरु के चरणों पर आ गया, फिर सतगुरु जी दया करदे ने उहदे जीवन दे विच बड़ा आनंद आवेगा, बहुत आनंद आवेगा। संत जना मिल पाई है रसना नाम पढ़ा, साध संगत दे विच आ जिहड़े गुरमुख परिपक् हो चुके रंगीना ने बाणी की आराधना करके संत पद को प्राप्त कर लिया है, उन्होंने संगत के दात प्राप्त होंगी। रसना नाम भणा, रसना के नाम पहला नाम जपीदा, भणना तो भाव है उचारना, रसना नाल उचारना सिख, वाहिगुरु कहना सिख, गुरमंत्र कहना सिख, बाणी का जाप करना सिख। सतगुरु गुरु नानक साहब के वचना की व्याख्या, सतगुरु कहते हैं नानक मूसा ज्ञान की होनी खाया गया जाता है, जिस को मनुख को ज्ञान नहीं वो लुटिया जाता है। एक लुट ठगना आता जी जे ठग ठगते हैं धोखा करके, एक लुटना आता है जिम्मे गन पॉइंट से लुटते हैं। तो सतगुरु गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह कहते हैं जी जिस को गुरु का बख्शिया ज्ञान है नहीं, बाणी का चानण है नहीं, वह मनुख है, वह समा है जम रूप बन के वह लुट लेना। हम तुम देख लो कि अपने समय के आप कि समय की संभाल करते, समा बर्बाद करने सारे ही हाँ गल मार लाइए सारा ही समा सा बर्बाद होता है। गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह ने इस समय की गिनती की है, महाराज कहते हैं कि यह समा बर्बाद होंगे, लुट हो रहे हो तुम, इस लुट तो बचना। नानक मूसा ज्ञान भी होनी खाए गया जमकाल, कहते जमकाल की गुरकी नहीं बनना है, लुट नहीं होना जमकाल तो समय तो। सो समा सफला करना है, जिर पाया प्रभ अपना आए किसह बना। इस धरती के उत्ते जिस मनुख ने वाहिगुरु की प्राप्ति कर ली, वाहिगुरु लभ लिया, गिनती उसकी मैं कहना सतगुरु गुरु अर्जन साहब कहते हैं आए किसे बना, धरती के उत्ते गिनती वही है कि आके वाहिगुरु प्राप्त कर लिया, बाकी पूरा के पूरा आई जाते हैं जाई जाते हैं उन्होंने कोई गिनती। उठन मैं नानक कहो किन जप्यो गुरमंत्र, करोड़ों के बीच एक है जो गुरु नानक का मंत्र जप के इस धरती से आना अपना सफल करता है। एक थिन तिस्म जीवन अगंठा जन्म जना, एक वाहिगुरु दे एक थिन है जोड़ा अख झमकन जिन्ना समा, वह वाहिगुरु के नाम तो बिना जीना है सारा ही जन्म का असफल हो जाता है। तो आप अंदाजा ला के देखिए कि आप कि थिण वाहिगुरु का जप करते हैं, किन्ने थिण वह शुक्र करते हैं, एक थिण उन्होंने विसार के जोना सारा ही जन्म बिरथा जाने के बराबर है। आप थिन याद नहीं करते सा हाल हो जाएगा, जल थल महीन पूरिया रविया बच मना, उस वाहिगुरु तो अं कट के किधर जावे जोड़ा वाहिगुरु जल के है, जब असं रोज पीने हाँ थल धरती के उत्ते तुरते फिरते हैं, थल के वाहिगुरु है, मही धरती है, अल धरती के उत्ते ढक्कण है, जो आकाश है आकाश के सारे कितने रविया होया है। सो उस वाहिगुरु को छड़ के अं किधर जा सकते हैं, जंगलों के वो है। सो परम चितना आवे चितना दुख बना, इहो इहो जिहा वाहिगुरु जिहड़ी धरती के उत्ते तुरदा उस दे विच जिहड़े जल नूं छकदा उस दे विच खला दे विच फिरदा समान दे विच उस दे विच सारे कितें ही उह है। इहो जिहे
इन्हें रंगोर वाहगुरु इन्हें व्यापक वाहगुरु छड़ के जिहड़ा भुल जाए उन्हों विसार के कि दुख हों सतगुरु गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह कहते कितना दुख होना इन्नी गिनती मेरे तो गिनती ही नहीं होंगी इन्ना दुख उस मनुख में हों जो वाहगुरु के विछोड़े दे जिनी राधा सो प्रभु तिना भाव मना मना में भी भावना चंगे बन जाते हैं जिन्होंने वाहगुरु रावया है जिन्होंने वाहगुरु का आनंद माना पानी का आनंद माना जिन्हें प्रशादा छक के कहना मनुख कहना आनंद आ गया है। इस तरह बाणी है जिहड़ा बाणी रावदा है बाणी हिरदे अंदर वसाउंदा है बाणी के गुण लभदा है खोज करके वो अपना जीवन सच्चा ते सुचा बनाउंदा है। सतगुरु जी दया करदे कि उहदे भाव किन्ने क चंगे मैं बिना गिनती ही नहीं उहदे इन्ने चंगे भाव बन जाते हैं। हर दर्शन का मन लो जिहदा नाम प्यास मन सो उहदे हिरदे अंदर वाहगुरु के दर्शन की लोचा पैदा हो जाती है जिहड़ा बाणी अनुसार जीवन जिउंदा है नान प्यास बन जाती है हिरदे के अंदर जिस जन का उपरा दस प्यासा नानक तरका ताकि बल बल जासा उहदे बिहार जावा जिहदे अंदर प्यास जाग पई है चेत मलाए सो प्रभु किस कर पाए। सो इस महीने के जिहड़ा वाहगुरु नाल मेरा मिलाप करा दे उहदे में जग पड़ना गुरु अर्जन देव महाराज आप ब्रह्म का रूप हैं तैं जन्मत गुरमत ब्रह्म पछाण पट कहते भी तू जन्मद्या ही वाहगुरु को प्रत्यक्ष कर लिया है। गुरु अर्जन देव सच्चे पातशाह इन्ने नम्रता के घर हैं सतगुरु जी दया कर दे कि जो इस महीने के मैं वाहगुरु का मिलाप करा दे जग पड़ना गुरु अरदासा कर रहे उस गुरु दियाँ। सो यह सरोपा मिलता है उन्होंने जिहड़े वाहगुरु की प्राप्ति खातर इस महीने खत तुर पेंदे। सो इस महीने का मूल उपदेश जो दया की है चेत तो आराधी है हो गया आनंद भरा चेत के महीने आराधना करनी है आराधना तो भाव है त्योना है त्योदा त्योदा मतलब सुरत नाल है। सो बाणी का पाठ सुरत नाल करना जाग के करना है। इस महीने जो सुरती के नाल असं पाठ करिए भाई साहब भाई वीर सिंह जी कहते होंगे कि हरेक मनुख है जरा वो एक पाठ घटो घट अपनी सुरत नाल ध्यान नाल करे ध्यान नाल करने तो भाव है मन को किसी पासे नठण नहीं देगा पाठ के बीच ही जोड़ के सुरत रखनी जो बोलते हैं सुनना है जे इस तरीके करिए सफल जोड़ा है महीना सफल हो जाए। तो सतगुरु मेरा कर यह पावन पवित्र उपदेश जो अब होले महल वाले ने सतगुरु ने बख्शिश किया है साढ़े हिरदे अंदर बसे तो इस उपदेश को कमाने लिए असी गुरु चरणा च अरदास करिए श्री नवाज पदक बख्श दाराया ने सदा ने हाजिर प्रवान कर। तो आओ फिर एक बार इस महीने का नाम सर्व करिए जे गोविंद आराधी है होवे आनंद घना संत जना पाई है रसना नाम पढ़ा।